अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू हमारी वेब.com। आज हम आपके लिए Realme की एक बजट डिवाइस लेके हाजिर हुए हैं जो कि सक्सेसर है Realme C2 का। जी दोस्तों, Realme की C सीरीज में एक और मोबाइल का इजाफा, Realme C3। ये डिवाइस आपको 20,000 रुपीज़ के प्राइस टैग के अराउंड मिलेगी, जिसमें आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप और साथ ही एक खूबसूरत सा डिज़ाइन देखने मिल रहा है, अलॉन्ग विथ 5000 mAh बिल्ट इन बैटरी। और ये बैटरी आपको पावर बैंक का भी काम देगी, यानी यहाँ आपको इस बजट डिवाइस में रिवर्स चार्जिंग का भी ऑप्शन मिल रहा है। सो गाइज, लेट्स स्टार्ट आवर अनबॉक्सिंग ऑफ Realme C3। बॉक्स पे Realme C3 की ब्रांडिंग की गई है। बॉक्स की बैक साइड पे आपको कुछ फीचर्स हाईलाइट किए गए हैं, विच इंक्लूड्स AI ट्रिपल कैमरा, 5000 mAh मैसिव बैटरी, 6.5 इंच फुल डिस्प्ले और साथ ही Helio G70 का चिपसेट दिया गया है। और आज जो डिवाइस हम रिव्यू कर रहे हैं वो है फ्रोजन ब्लू कलर में। लिड रिमूव करते ही आपको एक एनवलप मिल जाता है जिसमें आपको सिम इजेक्टर पिन और कुछ पेपर वर्क्स दिया गया है। इसके बाद यहां आपको डिवाइस मिलती है। डिवाइस को साइड पे रख देते हैं फिलहाल और बॉक्स के मजीद कंटेंट्स देख लेते हैं। आपको यहां एक 10 वॉट्स का पावर ब्रेक और माइक्रो USB केबल मिल जाती है। बैक कवर बॉक्स में इंक्लूड नहीं है। सो लेट्स गेट बैक टू द डिवाइस नाउ। Here is beautiful Realme C3 device. डिवाइस को ऑन कर लेते हैं। जब तक डिवाइस बूट होती है हम इसके डिजाइन पे एक नजर डाल लेते हैं। बॉटम साइड पे आपको 3mm ऑडियो जैक, प्राइमरी माइक्रोफोन, माइक्रो USB पोर्ट और साथ ही स्पीकर ग्रिल दी गई है, जबकि राइट साइड पे पावर बटन और दूसरी साइड पे 3-in-1 सिम ट्रे और वॉल्यूम कीज दी गई हैं। बैक की बात करें तो बैक पे आपको रिजिड सरफेस मिलती है विद अ सनरेज टाइप पैटर्न। मैट फिनिश पे जो ये रिजिड सरफेस दी गई है, इसकी वजह से फिंगरप्रिंट स्मजेस बिल्कुल भी नहीं आते। टॉप कॉर्नर पे ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है, जिसमें मेन लेंस 12 मेगापिक्सल का जबकि 2 मेगापिक्सल का मैक्रो और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दिया गया है, अलॉन्ग विद LED फ्लैश। टॉप मिड सेक्शन पे फिंगरप्रिंट सेंसर और बॉटम साइड पे Realme की ब्रांडिंग की गई है। सो लेट्स सेट अप द डिवाइस नाउ। डिवाइस सेटअप हो चुकी है। फ्रंट पे आपको 6.5 इंच का बड़ा IPS LCD डिस्प्ले दिया गया है विद कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 प्रोटेक्शन, जिस पे 5 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर प्लेस किया गया है अलॉन्ग विद एयरपीस ग्रिल जस्ट अबव इट। इस डिवाइस में आपको आउट ऑफ द बॉक्स Android 10 मिल जाता है, स्किन विद लेटेस्ट Realme UI 1.0। सो गाइज, दिस वॉज Realme C3 अनबॉक्सिंग। जल्द ही इस डिवाइस का डिटेल रिव्यू लेके हाजिर होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और आने वाली नई वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड स्टे कनेक्टेड टू हमारी वेब.com।